अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, आज हम इस इंटरव्यू के क्वेश्चन आंसर का पार्ट 2 बनाने जा रहे हैं। आपको बताएंगे कि इंटरव्यू में कौन कौन से सवाल पूछे जाते हैं। एक वीडियो मैंने पहले बनाया था, वो आप देख लें। अब ये वाला वीडियो देखें, जिसमें मैंने बहुत सारे सवालों को डिस्कस किया है। लंबा वीडियो है, लेकिन आप पूरा देखेंगे ताकि आपको सारे सवालों का अंदाज़ा लग जाए कि कौन कौन से सवाल पूछ सकते हैं फायरअलार्म के इंटरव्यू में। तो सारे सवालों का मैंने जवाब भी देने की कोशिश की है। तो आप पूरा वीडियो पूरा देखें और सब्सक्राइब करें। तो हम शुरू करते हैं वीडियो। यस फ्रेंड्स, तो हम शुरू करते हैं वीडियो। और आज आपको बताएंगे, इसमें पार्ट 2 है ये हमारा। इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी, तो इसमें हम बहुत सारे सवालों को शामिल कर लेते हैं ताकि बहुत सारे क्वेश्चंस आपके माइंड में आ जाए और आप तैयार करके इंटरव्यू में जाए, है ना, और मैक्सिमम सवालों का आप जवाब दे सकें। तो सबसे पहले यहाँ पर सवाल जो मैंने रखा है कि व्हाट विल यू डू व्हेन हियर अ फायर अलार्म। जैसे कि आपसे पूछा है कि आप जब किसी अलार्म को सुनते हैं तो क्या करते हैं आप। तो आप इसका जवाब देंगे, हिंदी में बता दे रहा हूँ मैं, कि आप पैनल पर जाएंगे और पैनल में देखेंगे कि पहले साइलेंट कर देंगे, ठीक है ना। साइलेंस कर देंगे अलार्म को और चेक करेंगे, उस लोकेशन पर जाएंगे, ठीक है ना। लोकेशन चेक करेंगे कि फायर अलार्म रियल था या फॉल्स था, है ना। चेक कर जाके वहाँ पर अगर फॉल्स है तो वहाँ पर आके साइलेंस एग्जिट मार देंगे। अगर रियल फायर होगा तो फिर से अलार्म को बजा देंगे, मेक साउंड कर देंगे, साउंड अलार्म, और फिर सिक्योरिटी को बताएंगे कि अलार्म आया हुआ है, ताकि लोग जो है इवैक्यूएट कर जाए बिल्डिंग को, है ना। तो ये इसका आंसर हो सकता है। हाउ वी टेस्ट द स्मोक डिटेक्टर, है ना। हम स्मोक डिटेक्टर कैसे टेस्ट करते हैं, ओके। तो इसके लिए हम लोग सोलर टेस्टर का इस्तेमाल करते हैं। सोलर टेस्टर मैं आपको दिखाता हूँ सोलर टेस्टर क्या होता है, ठीक है। ये है हमारा सोलर टेस्टर, है सोलर टेस्टर, ओके। देख लें आप, यहाँ पर लिखा हुआ है क्या, A3 स्मोक डिटेक्टर टेस्टर। ये सोलर टेस्टर है, डिटेक्टर टेस्टर इसी को बोलते हैं। तो इससे हम लोग टेस्ट करते हैं, है ना। इसको स्प्रे करते हैं डिटेक्टर में, तो फिर वो डिटेक्टर जो है और ट्रिगर हो जाता है, अलार्म देने लगता है। नॉन फ्लेमेबल है ये। तो ये है फॉर फंक्शनल टेस्टिंग ऑफ स्मोक डिटेक्टर। तो इसको जैसे आप मारेंगे ना डिटेक्टर में, तो डिटेक्टर फिर एक्टिवेट हो जाता है, ठीक है। तो इससे टेस्ट करते हैं। तो मैग्नेटिक सटा के भी टेस्ट करते हैं कुछ लोग, जिनके पास ये नहीं होता है। तो ये सवाल मुझसे किया था एक इंटरव्यू में, तो इसको जवाब दिया आप सोलर टेस्टर, ठीक है ना। स्मोक डिटेक्टर टेस्टर होता है, इनर्ट गैस इसके अंदर होते हैं, ठीक है ना। आप देखें, ठीक है। तो एरोसोल स्मोक डिटेक्टर टेस्टर है, एरोसोल फायर अलार्म इक्विपमेंट है ये, एरोसोल स्मोक डिटेक्टर टेस्टर। तो ये हो गया, ठीक है, इस सवाल का जवाब। नेक्स्ट सवाल है, हाउ वी सेट द एड्रेस इन डिवाइसेज। तो एड्रेस जो है किसी डिवाइस में सेट करना होता है। किसी डिवाइस में यूनिक एड्रेस होता है, जैसे कि EST3 में उसका अपना एड्रेस होता है, लेकिन सिंप्लेक्स में जो है एड्रेस सेट करते हैं। EST3 में, जीटा में एड्रेस सेट करते हैं, उसमें डीप स्विच होता है। एक मैंने इस वीडियो बनाई हुई है, मेरे चैनल पे आप देख लेंगे कि हाउ वी सेट द एड्रेस इन द एड्रेसेबल डिवाइसेज। वहाँ पे 1 से लेकर 8 तक होता है डीप स्विचेस। वो होता है बाइनरी नंबर में, है ना। तो उसमें आप जाते हैं, एक होता है, दो होता है, फिर 3 4, फिर 5, 3 4 होता है, 4 8 5 16 और 6 32 और 7 64 और 8 128, ऐसे हम नंबर सेट करते हैं उससे, ठीक है ना। तो पीछे से डेटा के पीछे में वो होता है डीप स्विच, इससे आप नंबर सेट करते हैं। तो उसको आप ऐसे जवाब देते हैं, ठीक है। फिर वो आप समझ आए कि हाँ, इस बंदे को पता है। जैसे जेंट वेजिलोन वगैरह में उस स्मोकर का अपना एक यूनिक एड्रेस होता है, ठीक है ना। लेकिन कुछ ब्रांड्स में नंबर सेट कर सकते हैं हम लोग, ठीक है ना। हाँ, उसका नंबर 4 क्वेश्चन है, हाउ विल शो यू। अच्छा, उसके बाद क्या है कि वो जो है ना आपको ड्राइंग दिखा के उससे पूछा ड्राइंग में क्या है ना। तो ड्राइंग में भी दिखा देगा आपको ना। तो आप अगर काम किए होंगे तो ड्राइंग समझ आएंगे, स्मॉल डिटेक्टर कौन सा है, MCP क्या है। तो ड्राइंग के बारे में भी आपसे पूछ सकता है। बहुत से इंटरव्यू में मुझे भी दिखाया था, बट ड्राइंग दिखाया, मुझे पूछा किसी ने बताओ, काउंट करके दिखाओ तो कितना स्मॉल डिटेक्टर है, कितना क्या है। तो उसमें आप पहले पढ़ ले ड्राइंग में, ड्राइंग होता है ना। तो ड्राइंग में सबसे पहले जो ड्राइंग्स है उसमें आप यहाँ देख लिया करें, है ना। या तो इधर आता है, कभी कभी इधर भी आता है, या तो यहाँ पर रहेगा, देखिए। जैसे कि ये सिम्बल्स देख लिया, पढ़ लिया करें कि अगर FSCP, जैसे कि यहाँ पे FSCP लिखा हुआ है तो फायर अलार्म कंट्रोल पैनल हो गया, है ना। और SD है तो स्मोक डिटेक्टर हो गया, SD है तो हीट डिटेक्टर हो गया, ब्रेक ग्लास। तो कहीं कहीं पर आता है फॉल सीलिंग का स्मोक डिटेक्टर, कहीं कहीं पर बहुत सारे टाइप के स्मोक डिटेक्टर हो सकते हैं, ना। ये तो सिंपल है, फायर अलार्म इलेक्ट्रॉनिक साउंडर है, ये वाला है।
तो आपसे पूछ लेगा इसमें एक एरिया देगा इसमें कितना साउंडर है, मान लीजिए यहाँ पे बता देगा कि इस एरिया में कितने साउंडर है, कितने स्मोक डिटेक्टर है, क्या है, कुछ ही पूछ सकता है वो। तो पहले आप यहाँ सिंबल देख रहे हैं कौन सा सिंबल किस चीज़ के लिए, ठीक है ना। यहाँ पे एफ वाला ऐसे बनाया हुआ है ब्लॉक, ये स्क्वायर उसमें डाल दिया हुआ है, इसमें एफ ब्रेक ग्लास का है। तो हर जगह का अलग अलग था। IFU का यहाँ पर इंटरफेस मॉड्यूल है ना। तो पहले आप पैनल उस ड्राइंग को देख लें अच्छा से, उसके बाद उसका डाल दीजिए। मैं एक बार क्या किया था कि मुझे वो मैं जल्दी कर गया बताने में, है ना, मैं देखा नहीं, उसको बता दिया। बहुत छोटा सा वो लेके आया था प्रिंट आउट, यानी कि फोटो कॉपी लेके आया था इसका ड्राइंग का। मैं गलती सही नहीं कर पाया, है ना, तो गलती हमसे हो गई, तो फिर मेरा सेशन नहीं हो सका। लेकिन इंटरव्यू के बाद बता रहा हूँ मैं आपको। तो ड्राइंग्स को सही से पढ़ें और समझ के फिर जो है जवाब दें। जैसे कि यहाँ देखिए, यहाँ एक ड्राइंग है, ठीक है ना, यहाँ एक ड्राइंग है, जैसे कि MFACP लिखा हुआ है, डेसिबल FACP फोर सुपर मार्केट FACP है, इसका स्मोक डिटेक्टर है, ये वाला इसका है, देख रहे हैं, स्मोक डिटेक्टर कन्वेंशन है, देख रहे हैं, ऐसा वाला कन्वेंशन है। तो आपसे पूछ रहा है कि ये कौन सा है, देखो इसमें देखो तो कन्वेंशन कौन है, लोकल है। तो आपको पहले ये पढ़ना पड़ेगा। यहाँ पर PV लिखा हुआ ब्रेक ग्लास, देख रहे हैं, वहाँ पर ब्रेक ग्लास का F था, है ना। तो ये लोग अपने अपने हिसाब से ड्राइंग बनाते हैं ये लोग, है ना। अलार्म का देखिए बिल अलार्म है, यहाँ पर अलार्म का कैसा था, ऐसा था। तो देख रहे हैं, तो सब में फ़र्क रहता है, इसलिए आप पहले देख लें। तो इस तरह से आप ड्राइंग देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए ड्राइंग में क्या है, यहाँ देखिए, जैसे कि ये डिवाइस देख लीजिए, क्या है, लूप 3 है, पैनल 2 है, डिवाइस नंबर कितना है, 62 है। तो ऐसे ये ड्राइंग होते हैं यहाँ पर ड्राइंग। तो ड्राइंग भी दिखा के आपसे सवाल कर सकता है वो। मेरे बताने का मतलब ये है कि ड्राइंग से रिलेटेड भी सवाल आपसे वो कर सकता है। देखें ये सब ड्राइंग है, ये एग्जिट है, ये इमरजेंसी लाइटिंग है, साउंडर का लिखा हुआ है। तो ये सब आपको बताना है, ठीक है ना। वो से पूछ सकता है क्या है लेंथ वगैरह, तो कुछ भी पूछ सकता है ड्राइंग। तो ड्राइंग के बारे में भी आप सही समझ ले, ठीक है ना। कभी हम वीडियो बनाएंगे ड्राइंग पे अच्छा से। अच्छा हाँ, आपसे पूछ सकता है डू यू नो प्रोग्रामिंग। मान लीजिए आप अगर पुराने हैं, एक्सपीरियंस वाले बंदे हैं, या फिर इंजीनियर हैं, क्वेश्चन फॉर इंजीनियर भी आपसे प्रोग्रामिंग पूछेगा, किस प्रकार का प्रोग्रामिंग आप किए हैं, कौन सा जानते हैं। तो अगर आप जानते हैं तो बताइए, नहीं जानते तो बताइए नहीं जानते हैं। वाई वी यूज, ठीक है। हाँ, अगर मॉड्यूल के बारे में, इंटरफेसिंग के बारे में पूछ सकता है कि वाई वी यूज मॉड्यूल, फायरआर्म सिस्टम, व्हाट इज इनपुट आउटपुट मॉड्यूल, मॉनिटर मॉड्यूल किसके लिए काम होता है, कंट्रोल मॉड्यूल। तो मॉड्यूल्स के बारे में तो यही है कि कंट्रोल मॉड्यूल जो होता है वो कंट्रोलिंग करता है, यानी जैसे कि उसको हम किसी इंटरफेसिंग करते हैं, जैसे कि हम कंट्रोल से मैग्नेटिक डोर को, एलिवेटर को और ऑन ऑफ करते हैं, यानी कि ये एक स्विचिंग टाइप का होता है, रिले होता है, यानी कि नॉर्मली ओपन, नॉर्मली क्लोज होता है। नॉर्मली ओपन है तो नॉर्मली क्लोज कर देते हैं, नॉर्मली क्लोज ओपन करते हैं। तो हम लोग कंट्रोल रिले मॉड्यूल से किसी पैनल में अलार्म भी उससे बचता है ना, जैसे कि ST3 में, सिम्प्लेक्स वगैरह में साउंडर्स को एक्टिवेट करते हैं कंट्रोल रिले से। उसके बाद किसी इसमें पैनल में जो है उससे हम कंट्रोल करते हैं लिफ्ट को, एग्जॉस्ट फैन को, स्मोक एग्जॉस्ट फैन को, फ्रेश एयर डैम्पर को, स्मोक डैम्पर को, प्रेशराइजेशन फैन को। तो ये सब चीज़ें हैं, मैग्नेटिक डोर को और फायर डोर को। कोई भी चीज़ को, मान लीजिए रिले है, नॉर्मली ओपन नॉर्मली क्लोज, आपको रिले के बारे में वीडियो बनाएंगे, ठीक है ना। तो ये सब मॉनिटर मॉड्यूल के जरिए से FM200 को मॉनिटर करता है हमारा पैनल। वहाँ कुछ फॉल्ट आएगा, कहीं ट्रबल आएगा तो हमारे पैनल में ट्रबल आएगा, ठीक है ना। अगर वहाँ कोई खोलेगा, जैसे कि फायर फाइटिंग का फ्लो स्विच, अगर फ्लो स्विच यानी कि फायर कहीं आएगा, स्प्रिंकलर टूटेगा, पानी बहेगा तो फ्लो स्विच में भी एक्टिवेट होता है। फ्लो स्विच, पानी बहेगा तो फ्लो स्विच में यानी नॉर्मली ओपन से तो नॉर्मली क्लोज हो जाएगा। तो सिग्नल हमारे पैनल को जाएगा तो वहाँ से वो अलार्म या फॉल्ट, दो कंडीशन देता है, फॉल्ट या अलार्म कंडीशन है। आप जैसा रखे होगा, जिस कंडीशन में रखा होगा वो कंडीशन हमारे पैनल शो करेगा। तो ये इंटरफेसिंग होता है दूसरे सिस्टम के साथ। इंटरफेस मॉड्यूल क्या होता है, किसी और सिस्टम से हमारे फायर को कनेक्ट करते हैं, है ना। तो इंग्लिश हिंदी में आप बता दें उसको, है ना। तो ये इंटरफेस मॉड्यूल है। फायर फाइटिंग मॉनिटर मॉड्यूल के लिए फ्लो स्विच है, टेम्पर स्विच है, FM200 है। किसी कन्वेंशन पैनल से करना इंटरफेस तो उसमें लगाते हैं मॉनिटर मॉड्यूल। तो ये सब इनपुट मॉड्यूल है। इनपुट वो होता है जिसको मॉनिटर करते हैं, आउटपुट जो कंट्रोल करता है, ठीक है ना। तो दो तरह के मॉड्यूल होते हैं। डू यू नो अबाउट FM200, वो आपसे FM200 के बारे में सवाल कर सकता है। FM200 के बारे में जानते हैं क्या? क्योंकि FM200 जो है ना, वो भी एक सिस्टम है ना फायर सप्रेशन का। तो उसको आप बता दें अगर आप जानते हैं FM200 क्या होता है। तो ये फायर सप्रेशन सिस्टम होता है।
और उसमें ये 2 जोन होते हैं, उसमें एक जोन में अगर अलार्म एक्टिवेट होगा, दूसरे जोन में होगा तब जाके हमारा सिस्टम एक्टिवेट होगा। सिस्टम एक्टिवेट होगा तो सोलेनॉइड एक्टिवेट होता है, फिर सोलेनॉइड्स के जरिए से फिर जो है वो रिलीज होता है एजेंट, है ना। तो क्लीन एजेंट जो है रिलीज होता है। तो इस तरह से आप FM टूनर के बारे में पूछेगा तो आप अच्छे से पढ़ने जान लें इसके बारे में, ठीक है ना। डू यू इंस्टॉल एवर कार्बन मोनोऑक्साइड और नोवेक और गुरिल्डा, यही पूछ सकता है आपसे, क्योंकि वो लोग क्या करते हैं कि चाहते हैं कि ये बंदा फायर का काम भी करे, फायर फाइटिंग का भी काम कर ले या फायर सप्रेशन का काम करे, तो आपसे कार्बन मोनोऑक्साइड सिस्टम, नोवेक और वेजा के बारे में पूछेगा, ठीक है ना। तो ये सभी सेपरेशन सिस्टम्स है, फायर सेपरेशन सिस्टम में आते हैं, इसके बारे में आप जानकारी लेके जाए इंटरव्यू में, ठीक है ना। या आप बता दें, जानते हैं तो बता दें, वरना नहीं जानते तो बता दें। व्हाट इज द IP रेटिंग ऑफ फायर अलार्म डिवाइसेज, है ना। तो इसके बारे में जो ये भी एक सवाल हमसे किया था, व्हाट इज IP रेटिंग। IP रेटिंग समझते हैं ना, कि जैसे कि वेदर प्रूफ होता है या हीट प्रूफ होता है, सॉरी डस्ट प्रूफ होता है, वाटर प्रूफ होता है, उसको IP रेटिंग बोलते हैं। आपको मैं इसका आंसर बताता हूँ अभी। हाउ आर यू। तो IP रेटिंग्स का जो बात है तो उसमें जैसे आउटडोर जो सायरन वगैरह हो जाता है, अलार्म बेल वगैरह, तो उसके लिए IP55 है, वेदर प्रूफ रहता है और रहेगा वो वाटर प्रूफ। स्मोक डिटेक्टर के लिए IP33 है, IP21 है, IP42 है, पैनल के लिए IP55 है। तो हर डिवाइस का अलग रहता है, ठीक है ना, मैन्युफैक्चर पर डिपेंड करता है। डिटेक्टर स्पेसिंग के बारे में सवाल कर सकता है ना, कितना डेटा से डेटा दूरी कितनी होनी चाहिए, तो इसके बारे में आपसे सवाल कर सकता है वो, ठीक है ना। हाउ आर यू। तो डिटेक्टर स्पेसिंग के बारे में जो 10वां सवाल है हमारा, तो इसके लिए NFPA जो है हमारा, NFPA पता होगा आपको, नेशनल फायर प्रोटेक्शन एसोसिएशन जो है अमेरिका का, तो उसने कोई मतलब एग्जैक्ट जो है इसके लिए कोई लिस्टिंग नहीं किया हुआ है, स्पेसिफिक नहीं है। ये 30 फीट ले लीजिए, मैक्सिमम 30 फीट है ना, मैक्सिमम 30 फीट होना चाहिए, है ना, है ना, 30 फीट यानी कि 9.14 मीटर, यानी कि 9 मीटर के करीब ये स्पेसिंग होनी चाहिए, ठीक है ना। MCP हाइट फ्रॉम फ्लोर पूछ सकता है अगर इंस्टॉलेशन में ले आ रहा है आपको, तो क्योंकि सवाल जो है वो मेंटेनेंस और इंस्टॉलेशन के अलग अलग रह सकते हैं। वो बंदा क्या मतलब वो इंटरव्यूअर जो है किस काम के लिए आ रहा है आपको, उस हिसाब से सवाल वेरी करता है, ठीक है ना। MCP हाइट 1.2 मीटर। टाइप ऑफ स्मोक डिटेक्टर है, तो टाइप ऑफ स्मोक डिटेक्टर क्या क्या होता है, एक होता है ऑप्टिकल, एक होता है आयोनाइजेशन टाइप, है ना। तो ये बता सकते हैं आप। आजकल तो कॉम्बाइंड भी आ रहे हैं, हीट और वो, तो लेकिन टाइप ऑफ स्मोक डिटेक्टर क्या क्या है, ऑप्टिकल, है ना, ऑप्टिकल एंड आयोनाइजेशन टाइप, ओके। ऑप्टिकल स्मोक डिटेक्टर, आयोनाइजेशन स्मोक डिटेक्टर, ठीक है। हीट डिटेक्टर टाइप क्या होते हैं, तो फिक्स टाइप होता है और रेट ऑफ राइज टाइप होता है। फिक्स टाइप में एक फिक्स होता है, रेट ऑफ राइज में कि अगर 1 डिग्री या ऐसा कुछ टेम्परेचर बढ़ता है तो एक फिक्स होता है कि इतना बढ़ जाएगा, तो उसमें क्या है कि वो ये कर देगा, है ना, अलार्म एक्टिवेट हो जाएगा। हाउ वी टेस्ट द पैनल, पैनल कैसे टेस्ट करते हैं, तो पैनल का क्या टेस्ट करेंगे आप, अलार्म टेस्ट करेंगे, है ना। तो एक सवाल हमसे किया था कि आप पैनल कैसे टेस्ट करेंगे, उन दिनों में बिल्कुल नया था, मैं बता नहीं सका था उसको। तो आप पैनल को टेस्ट करेंगे जाके, पैनल नॉर्मल है या फॉल्टी है ना, उसके बाद अलार्म टेस्ट करना हो तो अलार्म बजा देंगे, साउंड बजा देंगे, है ना। तो ये हो गया पैनल टेस्ट। व्हाट इज NFPA 72, NFPA, तो NFPA क्या है, वो ये नेशनल फायर प्रोटेक्शन एसोसिएशन है अमेरिका का, ये जो एक्चुअली ये हमारा जो स्टैंडर्ड जो है वो हमें स्टैंडर्ड देता है, और सेफ्टी का स्टैंडर्ड का, कि हम इंस्टॉलेशन जो है, डिज़ाइनिंग, इंस्टॉलेशन, इंस्पेक्शन, टेस्टिंग, मेंटेनेंस, ये सब के बारे में एक रूल रेगुलेशन देता है, स्टैंडर्ड है। तो ये NFPA है, इसके बारे में एक अलग वीडियो बनाना पड़ेगा। तो नेशनल फायर प्रोटेक्शन एसोसिएशन है, ये आप बोल सकते हैं, इतना भी काफ़ी है। व्हाट इज़ AWG, अमेरिकन वायर गेज, ये भी स्टैंडर्ड है, जैसे कि मेट्रिक होता है ब्रिटिश का, इनका AWG है, ये वायर के क्रॉस सेक्शन एरिया नापने के लिए AWG होता है। जैसे आप बढ़ते जाएंगे ना तो वो क्रॉस सेक्शन एरिया घटता जाएगा, जैसे कि 22 AWG जो होता है वो 0.25 होता है, और 12 AWG होता है 2.5 में स्क्वायर होता है, ठीक है ना। तो ये अमेरिकन वायर गेज होता है। व्हाट इज डिफरेंस बिटवीन रियल फायर एंड फॉल्स फायर, ये भी सवाल है। तो रियल फायर क्या है, जो फायर एक्चुअल हो, फॉल्स फायर क्या है कि
कोई चीज़ चला गया स्मोक डिटेक्टर, फायर नहीं, स्मोक हीट चला गया, थोड़े बारे में या फिर कुछ हीट, कुछ जो है वो वेदर कंडीशन के हिसाब से हीट स्मोक चला गया, उसकी वजह से आपका सेंसर सेंस कर लिया, तो वो फॉल्स अलार्म आता है ना। विच डिवाइस आर यूज्ड इन फायर अलार्म डिवाइसेस, तो इसमें आप ला सकते हैं ना कि इसमें क्या क्या होता है, स्मोक डिटेक्टर होता है, हीट डिटेक्टर होता है, बीम डिटेक्टर है, एमसीपी है, मॉड्यूल है, एंड इनपुट आउटपुट मॉड्यूल है ना, रिलेज, तो ये सारी चीज़ें आप बताते हैं उसको, ये भी पूछ सकता है आपसे, ये सवाल ध्यान रखिए, इसे तैयारी कर लें। इन अलार्म कंडीशन हाउ लॉन्ग ए बैटरी विल रन, कितना एक पैनल विल रन है ना, यानी कि एक अलार्म अगर बजता है तो अलार्म की कंडीशन में बैटरी कितने देर चलेगा, तो आधा घंटा 10 से 15 मिनट में बैटरी ड्रेन हो जाता है, ठीक है ना। अगर वो 12 वोल्ट का 2 बैटरी है, 12 एम्पियर का, वो डिपेंड करता है, ठीक है ना। तो मान लीजिए आधा घंटा तक चलेगा वो, ठीक है ना। तो इस तरह से ये सवाल हो गया, बैटरी के बारे में पूछ सकता है आपसे। ओके, अगला सवाल देखते हैं, व्हाट इज द मैक्स मिनिमम डिस्टेंस बिटवीन सीलिंग माउंटेड स्मोक डिटेक्टर टू वाल, वो जो है वो 10 cm है ना, और वाल माउंटेड, अगर वाल माउंटेड रहेगा, मान लीजिए वाल है ना, ये वाल है ना, वाल पे स्मोक डिटेक्टर लगाया, सीलिंग से कितना दूर होना चाहिए है ना, ऊपर वाले सीलिंग से नीचे वाला वाल, तो वो होना चाहिए 30 cm है ना। तो ये सवाल जो हमसे पूछा गया था टेस्ट में, यानी कि जो रिटन टेस्ट में पूछते हैं सवाल सब, है ना। वेयर वी यूज अ साउंडर बेस्ड स्मोक डिटेक्टर, साउंडर एक कुछ ऐसे बेस होते हैं, जैसे कि ये बेस नॉर्मल बेस है ना, देख रहे हैं आप स्मोक डिटेक्टर, कुछ साउंडर बेस, चूँकि ऑफिस एरिया था, ऑफिस है, अभी फिलहाल कोई नहीं है इसमें, तो ये सिलेंडर बेस है, कोई साउंडर बेस उसमें साउंडर लगा होता है, तो वो बेडरूम में लगाते हैं साउंडर बेस, ठीक है ना। उसका आंसर है बेडरूम। वेयर वी यूज दिस साउंडर बेस स्मोक डिटेक्टर, आंसर है बेडरूम। हाइट ऑफ पैनल फ्रॉम फ्लोर है, तो वहाँ पर रख सकते हैं 1 मीटर 60 सेंटीमीटर है ना, 60 सेंटीमीटर सेंटर में, 95 टॉप पे रहेगा, 160 कर दे, 165 कर दे है ना, फ्रॉम नीचे से है ना, पैनल के बेस से नीचे का फ्लोर। व्हाट इज यूएल लिस्टिंग, ये अंडर राइटर रेगुलेटरी होता है, ये सभी पूछ सकते हैं आपसे, ये मतलब ये क्वालिटी का और सेफ्टी का रेगुलेशन, ये है रेगुलेशन है इंडिया अमेरिका वाला। AHG है अथॉरिटी हैविंग रेगुलेशन, अथॉरिटी हैविंग रेगुलेशन, ये आप पढ़ लें। CUL है कैनेडियन यूएल लिस्टिंग है, अंडर राइटर लेबोरेटरीज। व्हाट इज क्लास ए एंड क्लास बी वायरिंग, वायरिंग के बारे में पूछे, इंपॉर्टेंट सवाल है जो मैंने इस पार्ट 2 में रखा था। क्लास ए क्लास बी वायरिंग के बारे, क्लास ए और क्लास बी वायरिंग के बारे में पूछ सकता है आपसे। तो क्लास ए वायरिंग क्या होता है, रिंग वायरिंग होता है, उसमें लूप स्टार्ट होता है, रिटर्न होकर वापस आता है पैनल में, है ना। तो 2 वे कम्युनिकेशन होता है क्लास ए वायरिंग में, 2 तरफ से। हाँ, एक और सवाल मिल सकता है आपको कि व्हाट इज द 2 वे ऑफ कम्युनिकेशन इन द फायर अलार्म सिस्टम, तो एक 1 वे, 2 वे, तो 2 वे क्लास ए में होता है 1 वे क्लास, और क्लास बी वायरिंग में क्या होता है कि बस 1 वे होता है, बस एक तरफ से पैन जाता है और वहाँ पर डिवाइस लास्ट डिवाइस में लग जाता है, यानी कि लास्ट डिवाइस, यानी कि रिटर्न इसमें नहीं आता, इसमें रिटर्न नहीं, ये रिंग वायरिंग है, क्लास ए रिंग है, इसमें रिटर्न नहीं है। तो ये क्लास वायरिंग के बारे में मैंने बताया था, हाँ आप वीडियो देख लें, तो ये पूछ सकता है आपसे, इसके लिए तैयार रहें। वाई वी यूज एंड ऑफ लाइन रजिस्टर, एंड ऑफ लाइन रजिस्टर क्या होता है या हम क्यों इस्तेमाल करते हैं एंड ऑफ लाइन, EOLR क्या है, एंड ऑफ लाइन रजिस्टर। एंड ऑफ लाइन रजिस्टर क्या है, ये हमारे पूरे लूप को जो है मॉनिटर करता है ना, एक करंट जाता है पैनल से उसके थ्रू, वहाँ पे एंड ऑफ लाइन रजिस्टर, तो ये डिवाइस को पूरे लूप को, ये एंड ऑफ लाइन हम लास्ट डिवाइस में लगाते हैं, पैनल में लगाएंगे तो ये गलत है, लास्ट डिवाइस में लगाया ताकि पूरे लूप को मॉनिटर करेगा, सुपरवाइज करेगा, ठीक है ना। तो लास्ट में लगाते हैं, इसका वैल्यू भी होता है, वही मैन्युफैक्चर को डिपेंड करता है, किसी के पास 4.7 की है, किसी का 10 की, कितना वो रजिस्टर के वैल्यू वैली करता है, ठीक है ना। व्हाट इज फॉल्ट आइसोलेटर मॉड्यूल एंड इट्स पर्पस, तो फॉल्ट आइसोलेटर मॉड्यूल हम लगाते हैं ना, ये फॉल्ट आइसोलेटर मॉड्यूल के बारे में पूछ सकता है, फर्स्ट डिवाइस में लगाते हैं, लास्ट में लगाते हैं। ये फॉल्ट आइसोलेटर मॉड्यूल क्या होता है, ये जो है मान लीजिए 15 या 20 या 25 डिवाइस पे हम लगाते हैं इसको, है ये क्यों लगाते हैं, ताकि ओपन कंडीशन या शॉर्ट कंडीशन में ये दोनों जो है ना, ये आइसोलेट हो जाएंगे और लूप बाकी चलता रहेगा, ठीक है ना। तो ये एक और दूसरे बीच के मान लीजिए 15 या 20 के बीच में एक है, तो ये इन दोनों को ये क्या होगा, ये आइसोलेट करके बाकी सारा लूप चलेगा दोनों तरफ से, ठीक है ना। तो ये फॉल्ट आइसोलेट क्या होता है, ये फॉल्ट शॉर्ट सर्किट कंडीशन में ये लूप को बाकी रखने के लिए और लूप की कंडीशन चलने के लिए ये लगाते हैं, ठीक है ना। वॉल माउंटेड स्मोक डिटेक्टर फ्रॉम सीलिंग
जो है वो 30 cm इसकी वाल है, जो मैं बता था 12 इंचेस 30 cm। ओके, नेक्स्ट करते हैं 28 क्वेश्चन नंबर। डिड यू वर्क इन फायर फाइटिंग? आपसे पूछ सकता है फायर फाइटिंग में आप काम किए हैं क्या? आप किए तो बता दीजिए, है ना, ये सब सवाल हो सकता है। उसके बाद अगला सवाल है फायर ट्रायंगल। फायर ट्रायंगल के बारे में भी पूछ सकता है आपसे। फायर ट्रायंगल तो जानते हैं आप ना कि 3 एलिमेंट्स होते हैं फायर के, जिससे फायर लगता है, आग लगता है ना। क्या क्या है? ये क्या है? फ्यूल है, इससे लकड़ी है, कागज है, पेट्रोल है, डीजल है, फ्यूल है। उसके बाद क्या है? हीट है। उसके बाद क्या है? ऑक्सीजन है ना। तो ये फायर ट्रायंगल है हमारा। तो ये व्हाट इज फायर ट्रायंगल में क्या क्या होता है? फ्यूल, हीट और ऑक्सीजन होता है। इन चीज़ों, तीनों चीज़ें होंगी तो हमारा आग जलेगा, वरना इसमें तो कोई भी चीज़ नहीं होगा तो आग नहीं जलेगा। जब तक हीट ना हो कोई चीज़, यानी कि उसमें जलाने की चीज़ कुछ हो, है ना, तब जाके आग लगता है। मतलब रगड़ा मारेंगे तो कम से कम हीट हो ना, गर्मी आएगी फ्यूल में, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में। तो ये तीन ये फायर ट्रायंगल क्लास। विच डिवाइसेस आर यूज्ड इन फायर अलार्म सिस्टम? बता दिया आपको पहले ही। रजिस्टर कलर कोडिंग के बारे में पूछ सकता है आपसे। रजिस्टर कलर कोडिंग, इसको आप पढ़ लें, इसके बारे में जान लें। व्हाट आर द बेसिक टूल्स यूज इन फायर अलार्म सिस्टम? बता सकते हैं आप। जैसे मल्टीमीटर है, प्लायर है, कटर है, उसके बाद माइनस स्क्रू ड्राइवर है, छोटा वाला टर्मिनेशन स्क्रू ड्राइवर, और फ्लिप यानी स्टार्ट स्क्रू ड्राइवर्स हो गया। उसके बाद ये सब बेसिक टूल्स है। मल्टीमीटर मेन अहम टूल्स है ना। और उसके बाद कहीं कहीं हम एल की भी यूज़ करते हैं। तो ये सब टूल्स है हमारे, है ना। इनिशिएटिंग डिवाइसेस, नोटिफिकेशन डिवाइसेस, इसके बारे में पूछ सकता है। इनिशिएटिंग डिवाइसेस क्या होता है? तो जो हमारा जो लूप में लगा हुआ डिवाइस, जो जैसे कि ऑटोमेटिक वाला स्मोक डिटेक्टर है, हीट डिटेक्टर है, बीम डिटेक्टर है। उसके बाद हमारे इनिशिएटिंग डिवाइस में क्या क्या है? एमसीपी है। नोटिफिकेशन डिवाइस में बेल है, साउंडर है, फ्लैशर है। ये होता है नोटिफिकेशन डिवाइसेस, है ना। उसके बाद देखिए कहता है कि टू ऐड मोर डिवाइसेस इन ए लूप दैट इज ऑलरेडी फुल। मान लीजिए किसी लूप में 200-250 डिवाइस लग रहे थे, वो लग चुके हैं, अब और डिवाइस ऐड करना है तो क्या यूज़ करते हैं? तो उसमें मॉड्यूल एक आता है, वो यूज़ करते हैं, ठीक है ना। व्हाट आर कम्युनिकेशन टाइप अवेलेबल इन फायर सिस्टम? 1 वे या 2 वे? दो तरफ से कम्युनिकेशन होता है, ठीक है, कम्युनिकेशन पर। क्लासी में 2 तरफ से, क्लासी में 1 तरफ से। वाई डू वी नीड NFPA 72 कंप्लायंसेस? तो NF72 जो है वो हमारा रेगुलेशन देता है स्टैंडर्ड सेफ्टी के लिए। सेफ्टी का स्टैंडर्ड है और क्वालिटी का स्टैंडर्ड है कि हमें कहाँ और कैसे, यानी कि इंस्पेक्शन कैसे करना है, डिवाइस कहाँ लगाना है, और उसकी मेंटेनेंस कैसे करना है, उसकी टेस्टिंग कैसे करनी है, कमीशनिंग कैसे करनी है, टेस्टिंग, कमीशनिंग, इंस्टॉलेशन, इंस्पेक्शन, सारे के बारे में रेगुलेशन है। वो है NFPA 72। फायर अलार्म के लिए 72 आता है, नेशनल फायर प्रोटेक्शन एसोसिएशन 72, ठीक है ना। ये फायर अलार्म सिस्टम का है, ये अमेरिका का। व्हाट आर द 4 बेसिक कंपोनेंट्स ऑफ फायर अलार्म? ये सब सवालें हैं ना। कंपोनेंट में क्या, फायर अलार्म पैनल है, रिसीविंग डिवाइसेस है, एनोसिएशन डिवाइसेस है, और वायरिंग है, डिवाइसेस है में, ये सब चीज़ें होती हैं, ठीक है ना। तो ये सब सवाल आपसे पूछ सकता है। ओके, व्हाट इज इनसाइड द पैनल में मुझसे पूछा था। व्हाट इज इनसाइड द पैनल? पैनल में क्या क्या होता है? तो आप बता देंगे पैनल में क्या क्या होता है। आपने अगर पैनल को देखा होगा तो बता देंगे कि पैनल में मदरबोर्ड होता है, लूप कार्ड होते हैं, लूप होते हैं, पावर सप्लाई यूनिट होता है, बैटरी होता है, यानी बैटरी होता है, सेकेंडरी पावर सप्लाई। उसके बाद डिस्प्ले होता है, कीपैड बटन होते हैं, बटन कंट्रोल बटन्स होते हैं, डिस्प्ले होता है, और बस यही सब मदरबोर्ड और लूप कार्ड्स और यही सब होते हैं इसके अंदर। पावर सप्लाई यूनिट, बैटरी और डिस्प्ले, ये होता है पैनल के अंदर, ठीक है ना। तो आप ये सब सवाल आपसे पूछ सकते हैं, ठीक है। तो फिर बाकी बहुत सारे सवाल तो आ गए। अगर कुछ भी छूटा होगा आपसे, हमसे, यानी कि, तो फिर देखा जाएगा इंशाल्लाह, ठीक है ना। नेक्स्ट वीडियो कहीं हो सकता है बना दें हम इस पर। चलिए, शुक्रिया।